हेलो फ्रेंड्स, जब अपन सेल्फ लगाते हैं ना तो इंजन सेक्शन में से थोड़ा साउंड आता है, खड़ से ऐसा साउंड आता है। तो वो किस चीज़ का आता है, क्यों आता है, कब आता है, इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को जरूर पूरा देखना। वो साउंड ना हर गाड़ी में आता है, कॉमन साउंड रहता है। वो कब आता है, जब जो पार्ट रहते हैं रबर के बुश वगैरह होते हैं ना, वो लूज हो जाते हैं। इसकी वजह से पार्ट फिक्स नहीं बैठता है, इस वजह से मूवमेंट करता है पार्ट। कॉमन चीज़ है रेडिएटर, कंडेंसर, फैन और डीजल गाड़ी में इंटरकूलर आता है। ठीक है, ये देखिए ये पूरे लूज हो चुके हैं। इसकी जो बुश वगैरह आते हैं ना वो लूज हो चुके हैं, इसकी वजह से साउंड आता है। ये कॉमन चीज़ है, ठीक है। और ये जो हेडलाइट वगैरह रहते हैं ना, इसके जो क्लैम वगैरह रहते हैं ना वो टूट जाते हैं, इससे भी साउंड आता है। ठीक है, और जो बैटरी रहती है ना उसके ऊपर क्लैम लगाना चाहिए। ठीक है, जब अपन ब्रेक वगैरह मारते हैं ना तब आगे पीछे होती है बैटरी, इसकी वजह से भी साउंड आता है। ठीक है, तो घबराने वाली ऐसी कोई बात नहीं रहती है। जब रनिंग में अपन चलते हैं ना तब अगर इंजन सेक्शन में से साउंड आए तो जरूर मैकेनिक के पास जाके चेक करवा लीजिए। ठीक है, वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर फॉलो जरूर करिए।